दोस्तों, ये खबर सुनकर सचमुच दिल दुखता है और गुस्सा भी आता है। जिस जैगुआर जेट को ओमान जैसे छोटे देश ने अब पुराना समझकर 2014 में ही रिटायर कर दिया, उसी रिटायर्ड जैगुआर के 20 जेट को हमारा महान भारत 2025 में खरीद रहा है। खरीदने की मुख्य वजह यह है कि भारत अभी भी जैगुआर जेट ऑपरेट करता है, इसलिए इन 20 जेट को सिर्फ स्पेयर पार्ट्स के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, क्योंकि जैगुआर जेट अब बहुत पुराने हो चुके हैं और इनके स्पेयर पार्ट्स मार्केट में उपलब्ध नहीं है। भले ही जैगुआर अपने जमाने में सबसे बेहतरीन फाइटर जेट था, लेकिन आज के मॉडर्न जेट्स के सामने कहीं नहीं टिकता। हाँ, हमने इसे अपग्रेड भी किया है, लेकिन पुराने एयरफ्रेम में कितना ही अपग्रेड कर लो, एक सीमा होती है। जहां फ्रांस ने 2005 में, यूके ने 2007 में और ओमान ने 2014 में इसे रिटायर कर दिया, वहीं भारत इसे 2030-2032 तक चलाने का प्लान बना रहा है। तो दोस्तों, सवाल ये है, भारतीय वायुसेना जो इतने पुराने हथियारों का इस्तेमाल आज भी कर रही है, इसके लिए जिम्मेदार कौन है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।